कराची लाइंस एरिया कई अरसे से मेन रोड टूट फूट का शिकार था। बिलाखिर सिंध गवर्नमेंट की मदद से अब तैयार हो रहा है। इलाका मकीन ने सिंध गवर्नमेंट और मीडिया का शुक्रिया अदा किया। FNT पाक न्यूज़ के रिपोर्टर ताहिर दात ने मेन रोड की मरम्मत का जायज़ा लिया, जिसके मनाजिर आपके सामने हैं।